नमस्कार भाई दोस्तों एक तो ना वीडियो को पूरा सुनना और ध्यान से सुनना थोड़ा सा ताकि जो तुम्हारे दिमाग के अंदर जो कचरा बचा हुआ है ना वो कचरा साफ हो जाएगा जो ये लोग चिल्ला रहे हैं ना युद्ध करेंगे युद्ध करेंगे मोदी जी बड़ा एक्शन करेंगे जैसे भानमंडिया और उसके दलाल डेली शाम को शुरू हो जाते हैं अगले पांच घंटे में पाकिस्तान बर्बाद फलान बर्बाद और वो मिटा देते हैं पाकिस्तान को अगले दिन फिर खड़ा हो जाता है पाकिस्तान दस दिन हो चुके हैं पहलगांव की घटना को दस दिन दस दिन से सिर्फ सोशल मीडिया पर ही बकवासबाजी चल रही है ग्राउंड पर क्या चल रहा है अमेरिका के उपराष्ट्रपति जेडिबेंस जब ये पहलगा अटैक हुआ था तो वो कहा थे इंडिया में ही थे ना इंडिया में ही थे उन्होंने ऐसा बयान दे दिया है कि इतना बड़ा बवाल खड़ा हो गया कि समझ में नहीं आएगा किसी को भी किसी को भी समझ में नहीं आएगा और जो समझदार होगा ना वो समझ जाएगा कि अमेरिका किस तरफ खड़ा है आपको एक बात मैंने बार बार बोली थी अमेरिका ना अमरीका चाहकर भी पाकिस्तान को नहीं छोड़ेगा चाहकर भी नहीं छोड़ेगा पाकिस्तान को वो पाकिस्तान की सपोर्ट करेगा चाइना पाकिस्तान की सपोर्ट करेगा क्योंकि अरबों खरबों डॉलर लगा रखे चाइना ने पाकिस्तान के अंदर वो सपोर्ट करेंगे ये तो बात तुम्हारी समझ में नहीं आई मोदी साहब ने दो बड़े ताबड़तोड़ फैसले लिए पहला फैसला लिया भाई आपने सऊदी अरब की यात्रा कैंसिल करके आए और बिहार में रैली कर दी और अंग्रेजी में धमकी दे रहे थे अंग्रेजी में अंग्रेजी में भी और हिंदी में भी धमकी दे रहे थे चुन चुन के मारेंगे ये करेंगे वो करेंगे देश के गृह मंत्री अमित शाह साहब कोई भी भाषण देख लो खत्म कर देंगे पाकिस्तान को चुन चुन के मार देंगे मिटा देंगे ये कर देंगे बस जुमले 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 और वो चल रहे हैं देश के अंदर जेडीवें ने तो तुम्हारी सच्चाई बता दी बयान कर दी है पता लग गया तुम कौन सा एक्शन लोगे पाकिस्तान के खिलाफ कोई एक्शन नहीं होगा सोलह यूट्यूब चैनल बंद कर दिए थे इंस्टाग्राम के वो बंद कर दिए और क्या हो तो गया एक्शन अगर ज्यादा बड़ा एक्शन सोचोगे तो इंडिया के यूट्यूब चैनल खत्म होने शुरू हो जाएंगे बस इतना ही होगा इससे ज्यादा कुछ नहीं होगा जेडी वेंस साहब आपको ये बयान देते हुए थोड़ी बहुत भी शर्म नहीं आई अमेरिका के उपराष्ट्रपति हो आप अगर कल को अमेरिका के राष्ट्रपति जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उनके ऊपर कोई केस साबित हो जाए या उनको पद छोड़ना पड़ जाए तो डायरेक्ट जेडी वेंस अमरीका के राष्ट्रपति होंगे इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं एक तरीके से वो तो दो नंबर के उस पर पदवी पे हैं अमेरिका के अंदर और उनका बयान सुनकर हम तो हैरान हैं मतलब यहां पे क्या दिखाया जा रहा है अमरीका इंडिया के साथ खड़ा है पाकिस्तान को बर्बाद कर देंगे

अब कैसे बटोगे अब तो बटोगे जातीय जनगणना होगी तो बटोगे ना जातियां अलग अलग हो जाएंगी फिर बटोगे कटोगे आएगा ना वही वही सब आएगा पाकिस्तान वाले जो आते हैं न्यूज एंकर बैठा बैठा लेते हैं ये अपने के लाल टीआरपी के चक्कर में और वो इनका ऐसी ऐसी, ऐसी बातें सुना के जाते हैं कि इनको ना इनके छठी तक के पोतड़े खोल कर रख जाते हैं वो छठी तक के इनको समझ में ही नहीं आता कि क्या करना चाहिए और वो सुना के जाते हैं गोबर खारिया जैसे आई एम के क्या तू इतनी आराम से सुन गया तू इतनी आराम से सुन गया और तेरे को सुनाया ठोक के मुंह के ऊपर सुनाया ये है इन लोगों की सच्चाई सच्चाई है ये जेडी साहब ने बयान दिया है कि भारत भूल कर भी गलती ना करे ध्यान से सुन उनका बयान है देख सकते हो उनका बयान है आज का ही बयान है उनका कि भारत भूल कर भी पाकिस्तान के ऊपर अटैक ना करे क्यों जेडी साहब आप भूल गए क्या नाइन इलेवन जो अमेरिका के ऊपर हमला हुआ था आपने पूरे उसको बर्बाद कर दिया था आपने लादेन को ढूंढने के लिए दिन रात एक कर दिया था दिन रात एक कर दिया था लादेन को ढूंढने के लिए और कहा मिला था लादेन पाकिस्तान में मिला था लादेन आप खुलकर क्यों नहीं बोल रहे कि पाकिस्तान एक आतंकवादी देश है कोरोना घोषित आतंकवादी देश घोषित करो उसको अगर वहां से आतंकवादी आए तो उनको आतंकवादी देश घोषित करो आप इस तरह के बयान क्यों दे रहे कि भारत भूलकर भी कोई अटैक ना करे गलती से भी गलती ना करे ताकि कहीं वहां माहौल खराब ना हो जाए आपको बड़ी माहौल की चिंता है बड़े माहौल की चिंता है जो छब्बीस लोग मारे गए वो क्या थे वो क्या थे आप तो यही इंडिया में ही थे ना फिर आपने क्यों लादेन को ढूंढने के लिए इतने लोगों को मारा था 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 क्यों क्यों किया किया आपने वो हाँ, मोदी साहब ने दूसरा बड़ा एक्शन ले दिया नौ घंटे तक नचारों के बीच में जाकर भाषणबाजी कर रहे हैं नौ घंटे तक नचारों के बीच में जाकर वहां पर एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं बड़े कमाल की बात है ऐसी मैं इधर थारी बुआ की छोरी है के हैं बीजेपी के नेता जाग उसकी सपोर्ट कर रहे हैं अब बीजेपी के नेता सपोर्ट कर रहे हैं बड़े कमाल की बात है दूसरी बात जो इंडिया के अंदर ये पाकिस्तानी झंडे जड़ाए जाते हैं कौन सी फैक्ट्री में छपकाते हैं पाकिस्तानी झंडे कभी पता किया आप लोगों ने करते तो पता लगता किस फैक्ट्री में छप छपते भाई पाकिस्तान के झंडे पाकिस्तान तो झंडे बढ़ाकर भेजेगा नहीं इंडिया में कि मेरे झंडे जड़ाओ तुम वो तो भेजेगा नहीं फिर किस को फैक्ट्री कहां पे है जहां पे पाकिस्तान के झंडे बन रहे हैं वो फैक्ट्री बताओ कहाँ पे है मोदी साहब एक्शन लेना था बड़बोलापन तो हम देखते आ रहे ग्यारह साल से 11 साल से आपके जुमले सुनते आ रहे हैं आप जो फेंक रहे हो उसको लपेट लेते हैं अंधभगत अब तो अंधभत भी आपके विरोध में आ गए आर एस एस भी आपके विरोध में आ गया जो बात का नहीं वो एक बाप का नहीं इस टाइप के बयान आने लगे दूसरी तरफ जो बोल रहे थे झंडा झंडे जो लड़ाए गए हैं जो हिंदू सेना क्या थी कौन सी सेना थी उसके ऊपर इल्जाम लगा तो बोले नहीं नहीं आर एस एस वालों ने किया है ये वो आर एस एस का नाम ले रहे हैं बड़े कमाल की नोटंकी चल रही है हमारे देश के अंदर हरियाणा और पंजाब वालों को आपस में लड़वाया जा रहा है पानी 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 इधर से वो भंड नचार बयान दे देता इधर से हरियाणा मुख्यमंत्री बयान दे देता बस बयानबाजी चली हुई है बयानबाजी और कुछ नहीं कुछ भी नहीं उसके अंदर बड़े कमाल की नोटन की चला रखी है बदला लेना था कौन सा बदला लिया जाकर नसारों के बीच में जाकर आप भाषणबाजी कर रहे हो वहां जाकर पहलगा जिक्र कर रहे हो ये नाचने गाड़े वाले भांड भंडे ले जाएंगे बॉर्डर के ऊपर दूसरी तरफ सेना के तीनों जर्नलों की आप मीटिंग लेते सेना को खुली छूट दे दी आप तो दो हजार चौदह से खुली छूट देते आ रहे हो सेना को अभी सुनना थोड़ा ध्यान से अगर तुम्हारे दिमाग की बत्ती ना धड़े तो कहना सेना कभी भी एक्शन नहीं ले सकती जब तक सरकार नहीं कहेगी तब तक सेना एक्शन नहीं ले सकती ये इस देश की खासियत है सेना के हाथ बंधे हुए हैं दिल्ली बंधे हुए हैं सेना के हाथ है हम खुद सुनने तो में जब वो पाकिस्तान के मैं जरने बोलिया था ना उड़ी बॉर्डर के ऊपर थे तब उसने बोल दिया था बोला तुम्हारा आदेश दिल्ली से आएगा और हमारा आदेश हमारी जेब में है वो बात चुभने वाली थी चुभने वाली बात बोल बोलकर गया था वो लेकिन किसको चुभती है लगे हुए सब पाओं पाओ पौ पौ एक फोन कॉल में दूसरे देशों का युद्ध रुकवा देते हैं यहां पर कुछ नहीं रुकवाया जा रहा बस झूठी नोटंकी की जा रही है सिंधु नदी का पानी रोक दिया बर्बाद हो गया पाकिस्तान बूंद बूंद के लिए तरस गया पाकिस्तान महाराष्ट्र के वीडियो शेयर कर रहे हो वीडियो शेयर महाराष्ट्र के कर रहे हो बूंद बूंद को महाराष्ट्र के लोग तरस रहे हैं बड़े कमाल की नोटंकी चलाई जा रही है और में लोग खुश हैं और जेडी बैन साहब आप कौन सी शिक्षा दे रहे हो इंडिया को कौन सी शिक्षा एक इतना बड़ा लोकतांत्रिक देश है कि ये अपना बदला नहीं ले सकता क्या नहीं होगा कुछ भी नहीं होगा दस दिन हो गए बयानबाजी चल रही है अगले आठ दस दिन हो रही है बयानबाजी चलेगी लोग पुलवामा को भूल गए थे जहां पर इतने देश के इतने जवान शहीद हुए थे उसको भूल गए थे लोग उड़ी हमले को भूल गए थे कालूचक को भूल गए लोग हर चीज को भूल जाते हैं लोग हर चीज को खासियत है ये इनको हर दिन एक नया मुद्दा दे दिया जाता है आप लो तो बदला अमेरिका ले तो बदला और इंडिया लेना चाहे तो भूल भी गलती ना करे ये मतलब धमकी है सलाह है या चेतावनी है क्या समझोगे इसको होगा कुछ एक्शन लोग चिल्ला रहे अब तो पूरा विपक्ष भी साथ में खड़ा हो गया विपक्ष साथ में खड़ा हो गया वो ओवैसी जिस ओवैसी को बड़ा मतलब के वो दिखा जा रहा था भाई ये हिंदुस्तान के खिलाफ है ये है वो वो ओवैसी पाकिस्तान को ऐसे ऐसे जवाब दे रहा है आजकल तो ओवैसी सुनने लायक हो गया वैसी सुनने लायक हो गया ना सुनने लायक ना तो ये भंड जो ये फालतू फंड की बयानबाजी ना इनको देखो आप आपकी जो ये सेना है, है ओ कच्छाधारी सेना वो शहीद की बीवी को गलत कमेंट कर रही है उसकी पोस्टों पर जाके हो क्या चल क्या रहा है देश के अंदर क्या चला रखा है देश के अंदर देश किसी दिशा में जा रहा है देश बर्बाद हो चुका है पूरे तरीके से बर्बाद हो चुका है जो बन चुके चलते फिरते ठीक है ना जमीर मर चुका है बस शरीर भटक रहा है आप लोगों को क्या राय इसके बारे में राय रखना आपका रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सच्री अकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर बना दोस्तों दीपक दीपक्यूब चैनल बात और सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आंखों वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह